नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक है साउंड ऑफ एनिमल्स। एस एस का साउंड क्या होता है दोस्तों? ब्रे। ओके दोस्तों, नाउ नेक्स्ट मंकी। मंकी क्या करता है? मंकी का साउंड चैटर। देखिए, डॉग डॉग का साउंड क्या होता है दोस्तों? बार्क, लाइक दिस। नाउ नेक्स्ट इज ऑन योर स्क्रीन कैट। कैट क्या करती है दोस्तों? म्यू। कैसे? म्याऊ। कैमल कैमल क्या करता है दोस्तों? ग्रंट। नाउ नेक्स्ट इज ऑन योर स्क्रीन एलिफेंट। एलिफेंट क्या करता है दोस्तों? ट्रैम्प्ड। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।